शिवसेनेच्या तिन्ही उमेदवारांच्या मतदारसंघातली आढावा बैठक होती राहुल शेवाळे रवींद्र वायकर आणि यामिनी जाधव यांच्या मतदारसंघातले प्रमुख पदाधिकारी आले होते आणि निवडणुकीची विवरचना निवडणुकीची स्ट्रॅटेजी आणि पुढचा प्रचार दौरा या संदर्भामध्ये आढावा घेतला अतिशय चांगलं बांधणी त्या ठिकाणी झालेली आहे काम कार्यकर्त्यांनी ऑलरेडी अगोदर सुरू केलेलं आहे त्यामुळे या तिन्ही जागा महायुतीच्या शिवसेनेच्या धनुष्यबाणावरच्या आम्ही जिंकू त्याचबरोबर भारतीय जनता पक्षाच्या तीन जागा एकूण महायुतीच्या सहा जागा मुंबईतल्या आम्ही जिंकणार महायुती अशा प्रकारचं वातावरण सगळीकडे आहे आणि त्यामुळे हे सर्व कार्यकर्ते आमच्या कामाला लागलेले आहेत हे पूर्णपणे या निवडणुकीमध्ये आपल्या उमेदवारांना विजयी करूनच थांबणार आहेत झाले ना जाहीर ठाणे झाला कल्याण झालं कल्याण तर काम करतोच आहे ठाणे पण काम करतोय नाशिक काम करत सगळे उमेदवार जाहीर झालेले आहेत आणि सगळे पंधरा उमेदवार जाहीर झालेत मुंबईमध्ये षटकार मारणार आणि महायुती जिंकणार आज अरे भैया चुनाव में चुनाव में क्या मुद्दे होते हैं चुनाव प्रचार के मुद्दे होते हैं चुनाव के स्ट्रेटेजी का मुद्दे होते हैं तो वो मुद्दे पर चर्चा हुई हमारे राहुल शेवाड़े रविंद्र वाईकर और हमारे यामिनी जाधव इनके चुनाव क्षेत्र से प्रमुख पदाधिकारी यहाँ पर आए थे उनको मैंने मार्गदर्शन किया ऐसे वो तो पूरे सीजन हमारे बहुत ही अनुभवी सब पदाधिकारी है उन्होंने कई चुनाव लड़े हैं और इसलिए बहुत अच्छी बैठक हो गई है और ये तीनों सीट जो है मुंबई की शिवसेना की हम जीतेंगे दूसरी बीजेपी की भी तीन सीट जो है ये तीनों मिलके छह सीट जो है मुंबई की वो महायुति जीतेगी ऐसा माहौल है यहाँ पर कार्यकर्ता लोग काम कर रहे हैं और एकदम पूरा शटकार लगा चेक अच्छे देंगे मुंबई में छः का छह सीट जीतेंगे थाने की सीट जीतेंगे कल्याण की सीट जीतेंगे सब सीटें जीतेंगे जी अरे भैया अरे उनकी ऑलरेडी विकेट निकल चुकी है वो तो क्लीन बोल्ड हो चुकी है और इसलिए अभी और क्या करना है ये लोगों ने तय कर लिया है कि ये काम करने वाले लोग हैं मुंबई का विकास करने वाले लोग हैं जैसे मैं मुख्यमंत्री बना तब से मुंबई में आप देख रहे हैं जो 15-20 साल पहले काम होना चाहिए था वो अब तब हुआ नहीं आज डेवलपमेंट हो रहा है कंक्रीट के रोड हो रहे हैं ब्यूटिफिकेशन हो रहा है, है बाबा ठाकरे अपना दवाखाना खुल रहा है कोस्टल रोड का ओपनिंग हो गया है और ब्यूटिफिकेशन का काम चल रहा है पोल्यूशन कम हो गया है डीप क्लीन ड्राइव हो रहा है क्या हो रहा है सब हो रहा है मोदी जी की भी दो, दो सभा मुंबई में होगी हमने हम, हमने रिक्वेस्ट की हुई है आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी को और वो निश्चित रूप से मुंबई के ऊपर बहुत उनका प्रेम है और मुंबई के उद्घाटन में भी प्रोजेक्ट के ओपनिंग में भी आए थे वो निश्चित रूप से मुंबई में हमें वो सभा देंगे ऐसे हमें आशा और विश्वास है और इसीलिए मैं इतना ही कहूंगा कि मुंबई पूरी तरह एकदम क्लीन स्वीप हम करेंगे संजय निरूपम संजय निरूपम भी आके गए हैं अभी उन्होंने सदीच्छा भेंट ली हुई है वो जल्दी प्रवेश करने वाले है तुम्हें पाहत आहत महाराष्ट्राच्या कुशीतलं जी के न्यूज मराठी सात जनतेची भूमी महाराष्ट्राची